Good morning students, today we are going to read our next poem, The Rain in the Summer Rain, Barish, in Summer, Garmi में Barish Garmi में Barish रतनी अच्छी लगती है क्योंके Garmi होती है How beautiful is the rain, कितनी सुन्दर बारिश है After the dust and heat, in the board and ferry street, in the narrow lane, how beautiful is the rain How beautiful is the rain, कितनी सुन्दर बारिश है After the dust, धूल के बाद, heat, Garmi के बाद, in the board, चोड़ी, ferry street, गर्मी से भरी भी सड़के In the narrow lanes, पतली पतली घलिया How beautiful is the rain, अब बारिश कितनी सुन्दर लग रही है How is the chatt, clutter the roof, ये चट पर कैसे धडाम की आवास कर रही है Like the tramp of hooves, ऐसे जिसे घोड़े के पैरों की आवास आ रही हो It is gush and struggles out, ये gush दमाके से आती है and struggles out और पूरा संगर्श करती है From the throat of overflowing sprout, from the throat गले से, किसका गला, overflowing sprout हमारे घर के परनालों से, across the window pane, खिडकी से आ रही है It pours and pours, ये गिर्ती और गिर्ती ही चली जा रही है And swift and wide, कितने अराम से, शांदार तरीके से and wide, चोड़े में फैर रही है With the muddy and tide, एक कीचड भड़े मिला आपके साथ कीचड की लहर आ रही है Like a river, down the gutter roads Like a river, नदी की तरह, down the gutter roads Gutter की अवाज आ रही है The rain, the welcome rain बारिश तुम्हारा स्वागत है और हमेशा ही स्वागत रहेगा इस पॉइम में ये बताया गया कि जब बहुत जादा गर्मी पड़ती है उसके बाद आंधी तुफान आते है और उसके बाद बड़ी सुन्दर सी बारिश होती है जिस से सारी गर्मी, धूल और मिट्टी चड़ जाती है इसी तरह जिंदगी में भी जब उतार और चड़ाव आते हैं दुख बरी आंधी आती है या संघर्ष की तपश आती है तो उसके बाद सुख की बारिश और सुख के चान आते हैं हमें जो खुशी देते हैं थेंक यू ओल